आज दिन भर से छत पर बारिश हो रही है, तभी ये बच्ची मेरे पास आके बोलती है क्या हम बारिश का पानी पी सकते हैं? इसके लिए तो बारिश का पानी टेस्ट करना पड़ेगा। तो एक और दिमाग फाड़ वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं चल जाता हूँ छत पर बारिश का पानी लेने के लिए। मैं अपना हाथ फैलाता हूँ, लेकिन मेरे हाथ पर 2-3 बूंदें ही गिर रही थी। अब इससे तो एक्सपेरिमेंट हो नहीं पाएगा। तभी मुझे एक प्लेट मिल जाता है। मैं इसे ऊपर छत पर रख देता हूँ ताकि इसमें बारिश का पानी इकट्ठा हो पाए। अब जैसे ही इस पानी को मैं टेलीस्कोप के अंदर देखता हूँ, इसमें बहुत सारे बैक्टीरिया दिखाई देते हैं। इन बैक्टीरियाओं को देख के अब यहाँ पर लगेगा ऑब्जेक्शन कि भैया बारिश का पानी इतना प्योर होता है, इतने सारे बैक्टीरिया इसमें कहाँ से आ गए। अब बताओ प्यारे मोहन, बारिश की बूंदे जब आसमान से गिरते हैं तो वातावरण में उपस्थित सभी बैक्टीरिया धूल के कणों और प्रदूषण के कारण वो गंदे हो जाते हैं। गांव में इतना प्रदूषण होता नहीं है, तो वहाँ का पानी आप डायरेक्ट पी सकते हो बारिश का। और शहर का वातावरण आप जानते ही हैं। अगर सीधा सीधा समझाऊं तो गांव के बरसात का पानी आप डायरेक्ट भी पी सकते हो, लेकिन शहर के पानी में बहुत सारी जहरीली गैसें मिल जाती हैं, इसलिए आप उसको डायरेक्ट नहीं पी सकते, उसको फिल्टर करके आपको पीना पड़ेगा। तो उम्मीद करता हूं आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। मिलते हैं आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद।